हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी विल बी स्टडिंग द टॉपिक दैट इज़ इंटरनेट सर्च. आई थिंक एवरीबडी इज़ अवेयर अबाउट लिटल और मोर अबाउट दिस टॉपिक, बट स्टिल विल कंटिन्यू विद दिस टॉपिक इन डिटेल. टुडे फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स हैव द इंट्रोडक्शन ऑफ दिस टॉपिक. द इंटरनेट कंसिस्ट ऑफ मिलियंस ऑफ प्राइवेट, पब्लिक, एकेडमिक, बिजनेस एंड गवर्नमेंट नेटवर्क्स हैविंग लोकल टू ग्लोबल स्कोप. It has billions of web pages, means a vast collection of web pages or website is there on the internet. As compared to the searching a database, the search for a document contents is more terrifying since it's not structured. Means from that vast collection of web pages, it's very difficult to search out a particular thing if that thing is not properly managed. We need the services of the search engines for finding the documents on the internet, means something we need which is specially for searching only in that vast collection, and that is search engine. When a user enters a query into a search engine, the engine examines it as index and provides a list of best matching web page according to its ranking criteria. Means whenever a user enters a term, it's the responsibility or it's the task of search engine that starts searching out in that vast collection on www. Fine. Now search engine. A search engine is means it's a program, it's a software which is used for searching. It's a software application or service that is used to locate files on an intranet, or you can also search with this on the internet. Two terms I am speaking here, intranet and internet. Internet is the vast word and intranet means it is the internet which is available within an organization. Fine. And these are generally accessed with the browsers. Fine. A search engine can be defined as a tool to search these disorganized sources of information available on the net. A search engine is critical tool in finding information, products, businesses on the web. Means basically through the search engine we can search out for anything which is possible. It is needed for the same reason you need a card catalog in a library. Means suppose if we enter in a huge library, then if we want to search for a particular book, then it is very difficult to search out in each and every almira or shelf for that particular book. And if the index is there for the books list, then it will be more easy to search out. In the same way, the search engine works for you on the vast collection of the web pages, or you can also say websites on the net. Fine. There are millions of pages and billions of words on the web, and more are being added. Means day by day several hundreds of web pages are being added to that particular collection, which is already in itself a very huge. We are adding much more. So we can imagine that how much huge collection that will be, and in that we have to search. So using a search engine is pretty simple. Just type in the data to be searched, the space provided at the search engine, on the current page of the search engine, and we have to just click on the search. The result will be displayed with information corresponding to the search in the form of a list of website that match that word or phrase. Let me show you how a search engine looks and how it works. Look, suppose here this is the Google search engine. Here we have to type whatever we want to search for, and after typing this is the search button. Just type and press enter the related term whatever you are entering, that will be searched. Fine. Next is types of search engines. Now there are many types of search engines. In today's trend हमारे दिमाग में सिर्फ Google का नाम आता है ना, but several of others are there. Let's learn about them. First of all, the primary search engines.
सच सर्च इंजन्स यूज वेब क्रॉलर्स और स्पाइडर्स. स्पाइडर क्या होती है? मीन्स दैट स्पाइडर हैज सो मैनी लेग्स एंड थ्रू क्रॉलिंग एंड दैट अ नेट इज वेवन. फाइन, तो दैट काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट इज ऑल्सो देयर इन दिस टाइप ऑफ सर्च इंजन. मीन्स विद डॉक्यूमेंट्स अ वास्ट अ ह्यूज नेट इज क्रिएटेड एंड थ्रू दैट द सर्च इंजन गोज ऑन फॉर सर्चिंग. गूगल एंड अल्टाविस्ट्रा आर द एग्जाम्पल्स ऑफ दिस टाइप ऑफ सर्च इंजन. नेक्स्ट टाइप ऑफ सर्च इंजन इज वेब डायरेक्ट्री. दीज आर द ओल्डर टाइप ऑफ सर्च इंजन्स. वेब डायरेक्ट्रीज ऑर्गेनाइज इन्फॉर्मेशन इन टू कैटेगरीज और सब कैटेगरीज. मीन्स यहाँ पे एक पैटर्न फॉलो होता है कैटेगरी वाइज एंड उन कैटेगरीज के अंडर देन अगेन सब कैटेगरीज. लाइक दैट दे मैनेज द इन्फॉर्मेशन. डायरेक्ट्रीज डिफर फ्रॉम सर्च इंजन्स इन द वे ऑफ दे ऑर्गेनाइज इन्फॉर्मेशन. मीन्स प्राइमरी सर्च इंजन एंड वेब सर्च डायरेक्ट्री, इन बोथ ऑफ देम द डिफरेंस इज ऑफ ऑर्गेनाइजिंग देयर इन्फॉर्मेशन. याहू इज अ सर्च इंजन दैट वर्क्स लाइक वेब डायरेक्ट्री. ओके, नेक्स्ट इज मेटा सर्च इंजन. दिस मेटा सर्च इंजन इज अ इंजन दैट पास योर क्वेरीज टू मैनी सर्च इंजन. मीन्स एक्चुअल में काम कोई और सर्च इंजन करते हैं, किसी और से काम करवा के देन इट शोज द रिजल्ट टू यू. फाइन, तो इट पासिस योर क्वेरीज टू सम अदर सर्च इंजन और वेब डायरेक्ट्रीज. मीन्स सर्च इंजन के पास भी हमारी क्वेरी जा सकती है एंड टू वेब डायरेक्ट्रीज ऑल्सो एंड प्रेजेंट दैट समराइज रिजल्ट टू द यूजर. Some of the example of meta search engines are Dogpile, InFind, MetaCrawler, MetaFind, MetaSearch. All these are meta search engines. Fine, these are the search engine. Then popular search engines are like Google. सबसे आज की डेट में सबसे पॉपुलर सर्च इंजन इज गूगल. फॉर दैट www.google.com हम यूज करते हैं. देन बिंग इज ऑल्सो देयर. याहू सर्च इंजन इज देयर. बायदू, AOL, Ask.com, Excite, Lycos, India Times, this is the Indian search engine, and Rediff is also there. These search engines, almost these all are popular. Then is finding information through search engine. अब search engines के through हम information कैसे ढूंढेंगे? Now first task is you must have the net connection or connect to the internet. Then for using the search engine we should have a software that is called web browser. Okay, then type the URL or you can say address of the search engine in the browser. Suppose I want to search through Google, so www.google.com I have to write. If I want to search through Yahoo, then yahoo.com. fine, rediff.com, bing.com, whatever the search engine you want to use, the URL of that search engine is to be entered in the address bar. Then home page of that search engine opens in front of you. Then in the search box type the query for which you want to make a search and just press enter. After pressing enter the result will be shown to you. Fine, there are some operators which are helping the user in searching particularly, specifically. Now let's study about them. Operators are the rules or specific instructions used for making a query in a keyword search. A well-defined query improves the chances of finding the information being searched for. Means अगर हमने search box में अपनी query को बहुत अच्छे तरीके से, means proper keywords I have mentioned that related to this word I want to search, and then definitely the search will be done in more better way. अगर हमें बताना ही नहीं आएगा देन वॉट वी वॉन्ट टू सर्च देन हाउ द सर्च विल बी डन. फाइन, ईच सर्च इंजन हैज इट्स ओन ऑपरेटर एंड सम ऑपरेटर्स आर यूज्ड इन कॉमन बाय अ नंबर ऑफ सर्च इंजन्स. मोस्ट सर्च इंजन सपोर्ट बुलियन सर्च. अब बुलियन क्या होता है, विल टॉक इट अबाउट इट. लाइक इन बुलियन वी यूज एंड और नॉट. दीज थ्री कम्स अंडर द बुलियन वर्ड्स, बुलियन सर्च. वन बाय वन विल टॉक अबाउट देम. देन कोट्स मीन्स एग्जैक्ट फ्रेज वी वॉन्ट टू सर्च. देन पैरेंथिसिस एंड एस्ट्रिक. दिस इज द पैरेंथिसिस जिसको आप ब्रैकेट बोलते हैं एंड दिस इज द एस्ट्रिक मार्क. दिस टू ऑल्सो हेल्प इन सर्चिंग. वन बाय वन विल लर्न अबाउट देम. फर्स्ट ऑफ ऑल, हाउ सर्च ऑकर्स, कैसे होती है सर्च, है ना.
द सर्च रिक्वेस्ट ट्रेवल टू द सर्च इंजन्स वेबसाइट. मीन्स यूज़र ने सर्च बॉक्स में अपना क्वेरी डाली, एंटर प्रेस किया, देन दैट सर्च इज रिक्वेस्टेड टू द सर्च इंजन्स वेबसाइट. देयर द क्वेरी टर्म्स आर मैच्ड अगेंस्ट द इंडेक्स टर्म इन द साइट्स डेटाबेस. मीन्स जो भी ह्यूज कलेक्शन हमारे पास वेबसाइट्स का है, वेब पेजेस का है, इन दैट अ प्रॉपर इंडेक्स इज फ्रेम्ड कि इस ब्लॉक में, इस मेमोरी स्लॉट में दिस फाइल इज देयर, दिस फाइल इज देयर, एंड देन आर सर्च क्वेरी इज मैच्ड विद दैट पर्टिकुलर इंडेक्स इन दैट कलेक्शन. द मैचिंग रेफरेंसेज आर रिटर्न टू द कंप्यूटर एज रिजल्ट एंड डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन. हमारी क्वेरी जिस भी इंडेक्स से मैच होगी, दैट पर्टिकुलर रेफरेंस पेज और दैट पर्टिकुलर लिंक दैट विल बी डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन. ईच रिजल्ट शोज द टाइटल ऑफ द डॉक्यूमेंट. जो भी रिजल्ट आपके सामने आएगा, फॉर दैट टाइटल ऑफ द डॉक्यूमेंट विल बी डिस्प्लेड. बाय क्लिकिंग द टाइटल, लिंक टू द डॉक्यूमेंट कैन बी मेड. अंडर द टाइटल अ ब्रीफ डिस्क्रिप्शन कंसिस्टिंग ऑफ फ्यू लाइन्स इज शोन. अंडर द ब्रीफ एक्सप्लेनेशन इज द URL और द वेब एड्रेस ऑफ द डॉक्यूमेंट इज देयर. ड्यूरिंग द वेब सर्च देर आर सम सिंपल रूल्स विच यू हैव टू कीप इन माइंड. फर्स्ट ऑफ ऑल, यूज अ मोस्ट अप्रोप्रिएट की वर्ड्स फॉर सर्चिंग. ओके, जितने स्पेसिफिक आपके की वर्ड्स होंगे सर्च बॉक्स में, उतनी ही स्पेसिफिक आपके रिजल्ट्स होंगे. फॉर एग्जाम्पल, सपोज मुझे सानिया मिर्जा के बारे में सर्च करना है, बट इफ आई एम एंटरिंग सानिया इन द सर्च बॉक्स, तो डेफिनेटली बहुत सारी सानिया के रिलेटेड मे बी द अनदर पर्सन दे आर दैट इज नॉट सानिया मिर्जा. तो हमने तो सिर्फ सानिया लिखा ना, बट द एक्यूरेट की वर्ड मस्ट बी दैट इज सानिया मिर्जा. अगर आप सानिया मिर्जा ही लिखेंगे तो दैट विल बी द मोर अप्रोप्रिएट वर्ड देन Sanya. Then definitely the result will be related to the Sanya Mirza only. Now let me show you one search. In that search, suppose here, if you have searched something, then it will show the title of that particular link. Fine. And below that, one or two lines of that particular web page. Got it? And here the URL of that link. These three things जो हमने अभी यहाँ पर बात करी कि under the brief explanation, the URL of the web address, then top two lines are there, all that is there. Or when we click on that particular link, we are taken to that particular web page. This is how the search is done. Okay, now अभी हमने boolean operator के बारे में बात करी थी, and or not, है ना? अब हम one by one उसके बारे में बात करेंगे. बुलियन ऑपरेटर, फर्स्ट इज एंड और नॉट. दीज आर यूज टू कनेक्ट वर्ड्स एंड टर्म्स इन द क्वेरी. किसी भी वर्ड्स को, टर्म्स को, इफ वी वॉन्ट टू कनेक्ट इन आर क्वेरी इन सर्च इंजन, रिगार्डिंग दैट इट वर्क्स. फर्स्ट ऑफ ऑल एंड. अब इंग्लिश में एंड वर्ड है. एंड मीन्स वॉट? सपोज डे एंड नाइट. इट मीन्स बोथ द वर्ड्स हैव इक्वल इंपॉर्टेंस. Whenever in the search engine we put and in between the two words, it means we want to search for both the words. Dono word hamari search mein include hone chahiye. Now let's have an example here. And is default operator in the search engine. Agar main do word bina and ke bhi likh dun search engine mein, then by default it is taking and in between them. Fine? That's why it is called that it is the default operator. So whenever more than one keyword is typed, the search engine will automatically connect them with the AND operator. अगर मैं day night लिख देती हूँ in search box, then definitely the search engine is accepting that as the day and night. Automatically it is connecting them with the help of AND. The search will retrieve record with both search. जहाँ पर भी आप AND लिखेंगे, it will include both the words in the terms. For example, suppose मुझे wind and fire search करना है. मुझे विंड इज इट व्हाट इट मींस. इट मींस आई वांट टू सर्च फॉर विंड एंड फायर आल्सो. दोनों वर्ड मेरी सर्च में इंक्लूड होने चाहिए. नाउ लेट्स सी, हियर आई हैव ट्राइड. यू कैन सी हियर आई हैव रिटन विंड एंड फायर. तो हियर एवरीवेयर इट इज शोइंग पर्टिकुलर वेब पेजेस वेयर विंड एंड फायर बोथ द वर्ड्स आर इंक्लूडेड. यू कैन सी हियर इट इज, हियर इट इज, वेयर एवर यू विल सी, लुक हियर. जहां पर भी से विंड एंड फायर दोनों मिलेंगे, इट विल शो अस दैट ओनली. फाइन. नेक्स्ट इज और.
इंग्लिश में और का मीनिंग क्या होता है? इट मीन्स वी हैव ऑप्शन आइदर दिस और दिस. द सेम मीनिंग इज ऑफ और इज हेयर. बाय यूजिंग और ऑपरेटर सर्च रिजल्ट विल कंटेन आइदर वन ऑफ सेवरल और ऑल द सर्च टर्म्स. फाइन. इट इज बेस्ट यूज व्हेन वन वांट टू पुल टुगेदर रिजल्ट्स ऑन सिमिलर टॉपिक्स. और ऑपरेटर इज यूज टू एक्सपैंड द सर्च. मीन्स और ऐड करते ही हमारी सर्च बहुत वास्ट हो जाती है. नाउ लेट्स टेक सेम एग्जांपल. पहले मैंने विंड एंड फायर किया था. मींस वो वेब पेजेस जहाँ पे दोनों का डिस्कशन हो, दोज विल बी डिस्प्लेड इन फ्रंट ऑफ अस. बट व्हेन वी राइट विंड और फायर, तो वो वेब पेज वेयर विंड इज देयर और जहाँ पे फायर है, मींस दो अलग अलग सर्च हो गई. विंड वाले वेब पेजेस भी हमें दिखाएंगे एंड इट विल ऑल्सो डिस्प्ले एस द वेब पेजेज ऑफ फायर. तो आप सोच सकते हैं हाउ मच द सर्च इज एक्सपेंडेड. नाउ लेट मी शो यू एग्जाम्पल ऑफ दिस ऑल्सो एन एच. लुक हेयर, विंड और फायर. जहाँ पे उसे अकेला विंड भी मिल रहा है, दैट इज ऑल्सो डिस्प्लेड टू अस. अकेला फायर भी मिल रहा है, आई एम पॉइंटिंग हेयर. ओके, फायर भी मिल रहा है, विंड भी मिल रहा है, बिकॉज आई हैव पुट हेयर और. ठीक है, ये कलेक्टिवली नहीं ढूंढेगा अब. Now it will search for individual. Either it will search for wind or it will search for fire. जिनमें ये single अकेली terms भी मिल रही हैं, unique individual terms भी मिल रही हैं, it is also displaying as. Look here, individual wind is there. Here individual fire is there. Individual wind. Fine. तो it means you can imagine that how much vast search is this now. Okay. Next, last boolean operator is not operator. It is a negative sense of एंड. फाइन. इट इज यूज टू एक्सक्लूड कीवर्ड फ्रॉम द सर्च. मीन्स किसी भी कीवर्ड को हमें सर्च नहीं करना है. देन नॉट वर्ड इज पुट इन फ्रंट ऑफ दैट वर्ड, जिसे आप माइनस से भी या डैश या माइनस जो भी बोलें, वट एवर इज सुटेबल फॉर यू, दैट इट कैन बी रिप्लेस्ड इन प्लेस ऑफ दिस. इट इज द बेस्ट यूज व्हेन द सर्च इज एम्बिगस. जब आपके पास बहुत सारे कीवर्ड्स हैं, उनमें से कोई एक कीवर्ड आपने रिमूव करना है, तो देन पुट माइनस साइन, और यू कैन ऑल्सो से डैश साइन, और यू कैन पुट नॉट कीवर्ड इन फ्रंट ऑफ दैट. इट इज यूज टू नैरो द सर्च बाय एलिमिनेटिंग टर्म्स. ये आपकी सर्च को और छोटा बना देता है बाय एलिमिनेटिंग दैट टर्म. फॉर एग्जाम्पल, लुक हियर, विंड नॉट फायर. फाइन. मीन्स विंड के लिए सर्च करना है, वी डोंट वॉन्ट टू सर्च फॉर फायर. इट विल शो रिजल्ट ऑफ ओनली विंड. और द सेम टर्म वी कैन राइट लाइक विंड माइनस फायर, और यू कैन से इट इज डैश फायर. मीन्स विंड के लिए सर्च करना है, फायर माइनस कर देनी है. मीन्स डोंट वॉन्ट टू सर्च फॉर फायर. लेट सी द रिजल्ट ऑफ दिस. हेयर आई हैव रिटन विंड नॉट फायर. ओके, तो इट विल शो द रिजल्ट ऑफ विंड ओनली, नॉट फायर. फाइन, क्लियर. विंड के लिए आपको रिजल्ट दिखाएगा, नॉट फॉर फायर. क्लियर. नेक्स्ट इज फ्रेजेज. ये दिस इज ऑल्सो अ टर्म यूज इन द सर्च इंजन. अब फ्रेज क्या होता है? सर्च सिंटेक्स इन्वॉल्व यूजिंग कोटेशन मार्क्स. मीन्स वेन एवर वी पुट एनी टर्म्स विद इन द कोट्स, कोट डालते ही दैट टर्म बिकम अ फ्रेज. ये मैं सर्च इंजन की बात कर रही हूँ. वेन एवर इन द सर्च बॉक्स यू आर पुटिंग एनी टर्म विद इन द कोट्स, तो दैट बिकम्स अ फ्रेज. And your search engine will search for that particular term as it is. जिस भी वेब पेज में वो टर्म एज इट इज मिलेगी, इट विल डिस्प्ले दैट. फ्रेजेज आर वेरी यूजफुल एट नैरोइंग डाउन सर्च रिजल्ट टू पेजेस. मीन्स नैरोइंग डाउन मीन्स एज इट इज वही फ्रेम ढूंढनी है, तो इट्स नॉट अ वास्ट सर्च. फाइन. तो सर्च दैट कंटेन्स द एग्जैक्ट एंड स्पेसिफिक स्ट्रिंग ऑफ करेक्टर्स रिटर्न एज अ फ्रेज. जो कोट्स में है, एज इट इज द सर्च विल बी डन. एग्जाम्पल देखते हैं. मैंने कोट्स में लिखा पद्मश्री अवार्ड विनर 2014. दिस इज माई सर्च. द सेम वर्ड्स विद इन द कोट्स आई हैव रिटन इन द सर्च बॉक्स. द सर्च रिजल्ट नाउ विल ओनली ब्रिंग बैक पेजेस दैट हैव ऑल दीज वर्ड्स. मीन्स वो सर्च आएगी हमारे सामने इन विच ऑल दीज वर्ड्स इन सेम ऑर्डर, आगे पीछे भी नहीं होनी चाहिए वर्ड. मीन्स एग्जैक्टली इन द सेम ऑर्डर द वर्ड्स विल बी देयर. तो डेफिनेटली द सर्च इज नाउ नैरोइंग. बड़ी सर्च नहीं रहेगी, अभी छोटी सर्च बन गई, बिकॉज द सीक्वेंस ऑफ द वर्ड्स मस्ट बी सेम, दैट पैटर्न ऑफ द वर्ड्स मस्ट बी सेम. फाइन. मीन्स सेम कोट शुड बी सर्च. नाउ लेट्स सी दिस सर्च ऑल्सो. हेयर लुक,
In the quote, I have written wind and fire. Means same to same word should be searched. Fine? So look here. Wind and fire. जहां पर भी है उसको same to same आपके words मिलेंगे. Wind and fire. Right? Wind and fire. Wind and fire. It will show you all the web pages where it will get the same to same quote. Quote means the terms which have written within the quotes. And it is called phrase. Clear? Next is different search engines means so many search engines are there. Now we'll study about them one by one. First is Google, the most famous in today's trend. The full form of Google is, full form hame pata honi chahiye, okay, Global Organization of Oriented Group Language of Earth. It's a powerful tool. It would be practically impossible to find out the information without Google. आज के टाइम में अगर हम कोई भी सर्च करते हैं तो छोटे से बच्चे के मुंह पे भी Google का ही नाम है ना? Practically it seems to be impossible to search without it. It was launched in Jan 1996 and it is based on logical and with 3D keyword search operation. Means it is using all those boolean searches जो हमने अभी पढ़ी हैं, fine. Then comes Yahoo. अब हमने कभी सुना नहीं कि Yahoo की full form भी होती है, but yes, the full form is there. The full form is yet another hierarchically organized oracle. Fine. It is a web search engine owned by Yahoo. As of Feb 2015, it's the third largest search engine in the US. Yahoo has launched in Jan 1996. It's actually a directory, a subject index. हमने पहले ही पढ़ा, it is directory based search engine. It searches on a subject or topic and is based on logical and while characters. It is a filtered search site, a search agent category based approach, and recently switched to 3D search also. Fine. After that, next is Rediff. Rediff search engine is one of the leading internet portals in India. Its headquarters is in Mumbai, New Delhi, and New York. It was founded in 1996. It maintains a directory categorically and uses Inktomi search technology. Inktomi is a particular technology which has its own individual traffic on the internet. Means apne hi path hai, apna hi traffic hai Inktomi ka. आपको पता होना चाहिए, ओके? इट इज द ओनली वेबसाइट दैट अपीयर्स इन द फर्स्ट 100 वेबसाइट, जो रेडिफ है, दैट इज द ओनली वेबसाइट दैट अपीयर्स इन द फर्स्ट 100 वेबसाइट्स. इट इज वन ऑफ द बेस्ट सर्च टूल इन द वर्ल्ड. इट हैज बीन डिजाइन टू मीट द नीड्स ऑफ इंडियन वर्ल्ड वाइड, येट इट इज बैलेंस्ड इन सच अ वे दैट इट डजंट कॉम्प्रोमाइज ऑन एक्यूरेसी फॉर नॉन इंडियन टॉपिक्स. फाइन. Then Lycos, it is the oldest search engine. It's big, thorough and comprehensive. It was originally developed in July 1994. It's gradually becoming more like Yahoo, acting as web directory as well as search engine. Dono type se kaam karta hai. Google ki tarah bhi kaam kar raha hai aur Yahoo ki tarah bhi kaam kar raha hai. Okay? It used logical operation, jo humne abhi padhe hain, or and not. Those are logical operation and it's working on them. Then comes India Times. It is called Indian search engine. Okay. It is powered by Google. It has divided search into the web, news, Indian directory and India Times channels. Means यहाँ categories बन गई हैं search की. आपको किस चीज से related search करनी है. It doesn't support OR operator and wildcard entries, but it support and 3D searches. Okay, web directories that are Indian specific are also included here. Then comes a new term that is called e-commerce. Ab e-commerce kya hota hai? The full form is electronic commerce. Ab commerce kya hota hai? Let's learn. As the internet makes way for new business transactions via its complex telecommunication networks, it's difficult to provide a single all-encompassing definition of e-commerce. Sach mein bahut mushkil hai proper ek definition dena e-commerce ko, because it's a huge term.
इट मीन्स डिफरेंट टू डिफरेंट पीपल, मीन्स हर पर्सन के लिए ई कॉमर्स एक अलग चीज़ है. फिर भी लेट्स ट्राई टू इलेबोरेट इट. अ डेफिनेशन ऑफ ई कॉमर्स इज द मार्केटिंग, प्रमोटिंग, बाइंग, सेलिंग ऑफ गुड्स इलेक्ट्रॉनिकली, ओके, पार्टिकुलरली थ्रू द इंटरनेट. दिस इज ई कॉमर्स. सिंपलेस्ट वर्ड्स मीन्स डूइंग, बेसिकली डूइंग अ बिजनेस और फॉर द पर्पज ऑफ प्रॉफिट मेकिंग थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक मीडियम, दैट इज कॉल्ड ई कॉमर्स. ओके, इन नैरोइंग टर्म्स वी कैन से द ट्रेडिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन विच द फाइनल ऑर्डर इज प्लेस्ड ओवर द इंटरनेट, दैट इज ऑल्सो ई कॉमर्स. मीन्स हर पर्सन के लिए एक अलग टर्म हो सकती है, अलग डेफिनेशन हो सकती है फॉर ई कॉमर्स. इनफैक्ट ई कॉमर्स इज अ सबसेट ऑफ ई बिजनेस. फाइन, ई बिजनेस इज अ ह्यूज टर्म देन ई कॉमर्स. तो ई कॉमर्स इज अ पार्ट ऑफ ई बिजनेस. नाउ व्हाट आर द टाइप्स ऑफ ई कॉमर्स? इट्स नेसेसरी टू कंसीडर द वेरियस फॉर्म्स दैट इंटरनेट कॉमर्स एम्बॉडीज इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द इम्प्लीकेशन ऑफ टैक्सेशन. ई कॉमर्स कैन बी कैटेगराइज इन फोर वेज. अब चार तरह के ई कॉमर्स हैं, आप कौन कौन से हैं ध्यान से देखेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल बी टू बी, ये एग्जाम में आ जाता है. बी टू बी मीन्स बिजनेस टू बिजनेस. जब एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन दूसरी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के साथ लेन देन कर रही है थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, दैट इज ई कॉमर्स और कैटेगरी है बी टू बी. फॉर एग्जाम्पल ये साइट है, थ्रू सेवरल साइट्स आर देयर जब एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन से डीलिंग कर रहा हो. नेक्स्ट इज बी टू सी, मीन्स बिजनेस टू कस्टमर. मीन्स फॉर एग्जाम्पल इंडिया टाइम्स, इट्स अ साइट, हेयर ई शॉपिंग इज ऑल्सो अवेलेबल. मीन्स वेन अ बिजनेस इज डूइंग ई कॉमर्स विद द कस्टमर्स. फाइन, दैट इज बी टू सी. नेक्स्ट इज सी टू बी. नाउ कस्टमर टू बिजनेस, फॉर एग्जाम्पल मेक माई ट्रिप, एक ट्रिप बुकिंग साइट है ये. यहाँ पर कंज्यूमर्स आर डीलिंग विद द बिजनेसमैन. फाइन, दैट इज कस्टमर टू बिजनेस. नेक्स्ट इज सी टू सी, कस्टमर टू कस्टमर, और यू कैन से कंज्यूमर टू कंज्यूमर. फॉर एग्जाम्पल eBay.in. फाइन, यहाँ पर सारे ही कंज्यूमर हैं. जो आपकी चीज बेच रहा है दैट इज ऑल्सो कंज्यूमर, जो खरीद रहा है वो भी कंज्यूमर. क्लियर? तो दिस दीज ऑल फोर टाइप्स ऑफ ई कॉमर्स. इन एवरी वे द ई कॉमर्स कैन बी कैरिड ऑन. नाउ नेक्स्ट कम अ ह्यूज टर्म दैट इज कॉल्ड ई बिजनेस, मीन्स डूइंग बिजनेस थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सिंपल टर्म्स में. और बिजनेस क्या है? सेलिंग, परचेजिंग, प्रोवाइडिंग सर्विसेज फॉर द पर्पज ऑफ प्रॉफिट मेकिंग, दैट इज बिजनेस. और डूइंग ऑल दीज थिंग्स थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इज कॉल्ड ई बिजनेस. E-business refers to all concepts of a business where technology is important or where technology is involved. Fine. This may include knowledge, management, design, manufacturing, R&D, procurement, finance, project planning, resource planning and the related all the activities. But these are done through the electronic medium only. E-commerce is that part of e-business that relates directly to sales and marketing. जहाँ पे order booking भी electronic media पे ही हो रही है, selling भी electronic media पे भी हो रही है, advertising भी electronic media पे ही हो रही है. Got it? That is, e-commerce is part of all encompassing world of e-business. E-business is wider concept that embraces all aspects of the use of IT in business. इट इंक्लूड्स नॉट ओनली बाइंग एंड सेलिंग, सिर्फ खरीदना बेचना ही नहीं है ई बिजनेस और ई कॉमर्स. इट ऑल्सो सर्विसिंग द प्रोवाइडिंग द सर्विसेज टू द कस्टमर, कोलैबोरेटिंग विद बिजनेस पार्टनर्स एंड ऑफन इन्वॉल्व्स इंटीग्रेशन अक्रॉस बिजनेस प्रोसेसेस एंड कम्युनिकेशन विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. मीन्स इन ईच एंड एवरीथिंग आई टी इज इन्वॉल्व. दैट्स इट फॉर नाउ. थैंक यू, टेक केयर.